उसकी कब्र से आज भी आवाज़ आती है, मुझे यहाँ नहीं दफनाना चाहिए था। उसकी कब्र की खुशबू आज भी पूरे वर्मा को महका रही है, लेकिन वह आज भी कब्र में तड़प रहा है। ये तड़पन किसी के प्यार के लिए नहीं, किसी सल्तनत पर राज करने के लिए नहीं, बल्कि अपने वतन से मोहब्बत के लिए है। वो तो केवल इतना चाहता था कि उसे उसके वतन में उसके पुरखों के कब्रों के पास दफनाया जाए, लेकिन ऐसा हो न सका। इसे इत्तेफाक कहें या साजिश या विद्रोह, लेकिन वतन के लिए ऐसी कुर्बानी न तो उससे पहले किसी ने दी थी और ना ही उसके बाद किसी ने दी। वह एक बदनसीब राजा रहा जिसके कमजोर कंधे पर मुगलिया तख्त लदा हुआ था और उसका बोझ वो संभाल नहीं पा रहा था। उसके पुरखों ने जो गलतियां की थी, उससे पूरे वतन को उभारने के लिए पूरी जिम्मेदारी अब उसके कंधे पर आ गई थी, लेकिन वो उभार न पाया और उसके मरने के बाद उसे 2 गज जमीन भी नसीब हुई, तो वो भी अपने वतन से कहीं दूर वर्मा में। बात उस समय की है जब मुगलिया सूरज डूब रहा था। पूरा देश जानता था कि अब मुगल बादशाह में इतनी ताकत नहीं रही कि वह ब्रिटिश राज को चुनौती दे सके, लेकिन फिर सवाल उठा कि आखिर वो नहीं तो कौन। ये प्रश्न सबके मन में था। बहादुर शाह जफर कोई तैमूर लंग थोड़े ही था जिसमें 60 साल की उम्र में दुनिया से लड़ने की कुव्वत थी। वो चंगेज खां भी नहीं था जो 55 साल की उम्र में दुनिया का सबसे खूंखार लड़ाका कहलाया, और ना ही कोई औरंगजेब था जो 80 साल की उम्र में दुश्मनों से लड़ने का हौसला करता। बात है 11 मई 1857 की शाम की, जब 3 घुड़सवार सैनिक लाहौरी दरवाजे से दिल्ली में दाखिल हुए तो चारों ओर उनके नाम का जयकारा लगने लगा। सिपाहियों ने लाल किले के नीचे पहुंचकर जफर के नाम की गुहार लगाई और उससे हिंदुस्तान का बादशाह बनने की गुजारिश की। जफर ने सैनिकों की इस गुहार पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, लेकिन दिल्ली के लोग सैनिकों के साथ थे। उन्होंने उसे तोहमत दी कि यह हिंदुस्तान की तकदीर बदलने का वक्त है। तोहमत दी कि इतिहास उसे याद रखेगा। उसे याद दिलाया कि वो मुगलों का वंशज है। उसके पुरखे अकबर और औरंगजेब की रूहें उसे देख रही है। वे शर्मसार होगी अगर उसने अब भी कुछ नहीं किया तो। जब सिपाही मेरठ से दिल्ली पहुंचे तो वो हक्का बक्का रह गया और तुरंत ही उसने आगरा में मौजूद लेफ्टिनेंट गवर्नर को खबर पहुंचा दी। वह तय नहीं कर पा रहा था कि वो किसका साथ दे। बागियों के इसरार पर मजबूरन 82 साल का मुगल हिंदुस्तान का शहंशाह बन गया। उसके नाम का खुतबा पढ़ा गया, सिक्के गढ़े गए और फरमान जारी हुए। बागियों ने सबसे पहले शहर में मौजूद अंग्रेजों को काट डाला और इस तरह बहादुर शाह जफर का नाम का पन्ना इतिहास में लिख दिया गया। यह वह मुकाम तो नहीं था जो अकबर और औरंगजेब को मिला था। कुछ ही दिनों में उसे महसूस हो गया कि बागी अंग्रेजों के सामने ज्यादा दिन नहीं टिक पाएंगे। सो उसने और बेगम जीनत महल ने अंग्रेजों के साथ अपनी सुरक्षा की बातचीत शुरू कर दी। 19 सितंबर 1857 को आखिरकार दिल्ली में अंग्रेज फौजें दाखिल हुई। इत्तेफाक कहें या कुछ और, हमला बोलने वाले में सिख इन्फेंट्री के जवान थे। जफर को याद आया कि उसके पुरखे औरंगजेब ने गुरु तेग बहादुर और उनके चेलों के सर काट दिए थे क्योंकि उन्होंने इस्लाम कबूलने से इनकार कर दिया था। सिखों से रहम की उम्मीद करना अब बेवकूफ़ी होती। कश्मीरी दरवाजे पर गोले बरसाए गए, वह टूट गया। जवान शहर में दाखिल हो गए और उन्होंने लाल किले पर आसानी से कब्जा कर लिया। अंग्रेज सिपाहियों ने कत्लेआम मचा डाला। सिख सैनिकों ने भी अपने पुरखों की मौत का बदला पूरा कर लिया, पर जफर और उसका परिवार लाल किले में नहीं था। जफर को पकड़े बिना अंग्रेजों की जीत अधूरी थी। जफर और उसके खासम खास हुमायूं के मकबरे में छुपे हुए थे। उसके सेनापति बख्त खान ने उसे लखनऊ निकल जाने की सलाह दी ताकि वहां रहकर जंग लड़ी जा सके, लेकिन जफर नहीं भागा। शायद जंग नहीं चाहता था, उम्र आड़े थी, या फिर हिम्मत और साजो सामान की कमी थी। शायद हिम्मत ही नहीं थी। ये और बात है कि उसकी रगों में तैमूरी और चंगेजी खून था। वो औरंगजेब नहीं था जो 80 साल की उम्र में लड़ने का हौसला रखता था। अगले दिन यानी 20 सितंबर को अंग्रेज अफसर विलियम स्टीफन हडसन और सिख जवानों ने हुमायूं मकबरा घेर लिया। हडसन ने ऐलान करवाया कि अगर जफर खुद को उसके हवाले कर देगा तो उसकी जिंदगी बख्श दी जाएगी, और अगर उसने भागने की कोशिश की तो उसके पास हिंदुस्तान के बागी बादशाह को गोली मारने का हुक्मनामा है। हडसन ने यह भी कहा कि गिरफ्तार किए जाने के बाद जफर के साथ बदसलूकी नहीं की जाएगी। कोई हलचल नहीं हुई। अगले 2 घंटे दोनों तरफ बेचैनी थी। फिर जफर के गिने चुने साथियों में से एक मकबरे से बाहर आया। उसने हडसन से कहा कि बादशाह बाहर आकर उसके हवाले होने को तैयार हैं, बस बादशाह को वह जुबान दे कि उनकी जिंदगी बख्श दी जाएगी। हडसन ने जुबान दी। उसे हुमायूं मकबरे से बाहर निकालकर कैदी बना लिया गया और फिर शुरू हुआ उसकी जलालत का सिलसिला। उसे बेगम जीनत महल की हवेली ले जाया गया, जहां उसके साथ अंग्रेज सिपाही बेहद बदतमीजी से पेश आए।
उसे सुअर तक कहा गया। मेजर हडसन अगले दिन फिर हुमायूं के मकबरे में गया और जफर के तीनों बेटों को बिना किसी शर्त कैदी बना लाया। दिल्ली में दाखिल होने से पहले तीनों को नंगा किया गया और गोली मार दी गई। जफर पर मुकदमा चलाया गया। सरकार के वकीलों ने दलील दी कि हिंदुस्तान का मुसलमान बादशाह दुनिया के अन्य मुसलमानों के साथ मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ साजिश का गुनहगार है। फैसला सरकार के हक में हुआ। क्या विडंबना थी, बादशाह अपने ही देश में विदेशियों का गुनहगार हो गया। फैसला हुआ कि जल्द से जल्द उसे हिंदुस्तान से बाहर ले जाया जाए। 7 अक्टूबर 1858 की सुबह के 4 बजे थे। जफर को जेल में उठाकर हुक्म सुनाया गया कि उसे उसके मुल्क से बाहर ले जाया जा रहा है, पर कहाँ ये नहीं बताया गया। जफर की कहानी यहीं से मोड़ लेती है। उसे रंगून ले जाया गया, जहाँ एक काल कोठरी में उसे एक कचड़े की मोटरी जैसा फेंक दिया गया। ऐसा लग रहा था अब मुगल वंश का सूरज डूबने वाला है। 7 नवंबर 1862 को सूरज निकल तो आया था, पर उसकी रोशनी कोठरी की दीवारों को चीर नहीं सकती थी। बंद होने से पहले जफर की आंखें कुछ ज्यादा फैल गई। दिए की रोशनी में उसे दीवारों पर लिखी इबारत नजर आई। उसने ही तो लिखा था, कितना बदनसीब जफर दफन के लिए 2 गज जमीन भी न मिली कुएं यार में। गले में से हिचकी की आवाज भी न आई और उसने आंखें मूंद ली। आखिरकार 350 साल की मुगल सल्तनत के इतिहास का आखिरी पन्ना बंद हो गया। जफर की मौत के बाद ब्रिटिश मशीनरी हरकत में आई। सरकार की चाल थी कि हिंदुस्तान खबर पहुंचने से पहले उसका नामो निशान मिटा दिया जाए। उसे ऐसी जगह दफनाने की राय बनी जहां कोई ढूंढ न पाए। उसकी कोठरी के पीछे ही शाम के 4 बजे रंगून में उसे दफना दिया गया। कुछ दिनों में कब्र के आसपास घास उग गई और सब खत्म हुआ मान लिया गया। लेकिन सब यूं ही खत्म नहीं हो जाता। बहादुर सा जफर हिंदुस्तान का आखिरी बादशाह था। वो लड़ न पाया तो क्या, वो दरवेश था, सूफी था, शायर था, गालिब का शादिर्ग था, और सबसे बड़ी बात वो मजहबी नहीं था। उसकी इच्छा भी यहीं की मिट्टी में मिलने की थी, लेकिन ऐसा हो न सका। जफर की आखिरी इच्छा बस इच्छा बनकर ही रह गई। कहते हैं कि जिसकी आखिरी इच्छा पूरी न हो उसे कब्र में भी चैन नहीं आता। शायद ऐसा ही कुछ जफर के साथ भी हुआ हो। आज हिंदुस्तान आजाद है, फिर भी जफर की अस्थियों को हिंदुस्तान लाने की राह नहीं दिखती। तो दोस्तों, जफर की ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख कर हमें जरूर बताएं। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आप सूर्या टॉक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को जरूर दबा दें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।